The Congress mindset and Congress thinking, it believes India is a land of invaders. People have come from different parts of the world. They've invaded our country and we are descendants of invaders. That's why he mentions like this in a very sexist, crass and a very abusive thing. There's nothing wrong in looking like African. There's nothing wrong. There's nothing wrong in looking like a Chinese. It's okay. But what the connotation is saying, that we are descendant of this people. We are not Bharatiyas. We are not inhabitants of this land. I'm not saying comparing South to Africans we are getting. No, Africans are important. They are their own people. We are our own people. But here the connotation that invaders have come and we are all descendants of invaders. Only a Congress party that has got its masters outside the country, one master like George Soros somewhere sitting in US, some master sitting in Italy, and this Sam Patoda himself is sitting in US giving all this video conference nonsense and run by dimwits. Only this party can get to an extent where they can call us as descendants of invaders. This is not only strongly condemnable, it is not only feeling disgusting to us, it only shows the Congress mindset. That is why our Honorable Prime Minister says India needs a Congress Mukt Bharat. We don't want Congress thinking anywhere coming near our life. That is why it's all the more important in 2024. We will reject Congress party once more. Sam Patoda on you. कितनी बार हिंदुस्तानियों का अपमान करोगे? कभी स्त्री धन, कभी पशुधन, कभी संपत्ति, इस पर कांग्रेस के नेताओं की, उनके मेंटर गाइड फिलोसफर की नजरें रहती हैं। कभी संपत्ति को आपकी संतान से लेने की बात और विचार ऐसे देने का काम करते हैं, तो दूसरी ओर अब हमारे भारत के पूर्व के जो निवासी हैं उनको चीन के साथ में कहते हैं, उनकी शक्लें चीन जैसी दिखती हैं, पश्चिम वालों की अरब जैसी दिखती है, उत्तर वालों की अंग्रेज की तरह दिखती है और दक्षिण वालों की अफ्रीकन्स की तरह दिखती है। इससे बड़ा जातिवादी बयान क्या हो सकता है? कितना बांटोगे जाति के नाम पे, क्षेत्र के नाम पे देश को? और ये देश अब स्वीकार नहीं करेगा। देश सबका साथ सबका विकास इसी मूल मंत्र के साथ आगे चलता है, लेकिन कांग्रेस का घिनौना चेहरा पशुधन स्त्री धन छीनने वाला, आपकी संपत्ति छीनने वाला, और अब आपको जाति के नाम पर नीचा दिखाने वाला सामने आया है, जिसकी हम निंदा करते हैं। No, Sam Patoda is the chairman of the Indian Overseas Congress. He's a very senior leader in the Congress. And more than that, he's a mentor to Rahul Gandhi. He's a mentor to Sonia Gandhi. And Rahul Gandhi very faithfully amplifies and echoes whatever Sam Patoda says. Every time Sam Patoda drags Rahul Gandhi to the US or to Europe, Rahul Gandhi spouts venom against India. He tears down Indian democracy. Exactly the script of Sam Patoda. And so therefore, when somebody like that talks in the language of divisiveness, talks in the language of racism, talks in this kind of shameless language where he characterizes people in East India as Chinese, people in South India as Africans, people in the West of India as Arabs, people in North India as whites, this is nothing but to be condemned. And more than just condemned, this reveals that the Congress party is inherently today focused on dividing India, dividing Indians on caste, on creed, on identity, on geography. And the Congress party, simply by saying we distance ourselves. How do you distance yourself from a man who says terrorism happens? How do you distance yourself from a man that says corruption is a way of life? How do you distance yourself from a man that says the 1984 genocide happened, so what? How do you distance yourself from a man that displays this kind of deep-rooted racism against Indians? You cannot distance yourself. You have to either remove him from that position and officially say that the Congress apologizes for what a senior leader has said. I am a South Indian, and I ask the Congress chief ministers of South India, Siddaramaiah, Revant Reddy, I ask the Indy Alliance chief ministers of South India, Stalin, Pindrai Vijayan, to challenge Sam Patoda and tell them that they are not Africans, they believe that they are Indians, and let them say that, and let Rahul Gandhi apologize for his mentor's words, let Rahul Gandhi apologize for this Indian Overseas Congress chairman's views on Indians. And he himself exposing that he doesn't know the geographical composition of India. It is a habitual fact that Congress generally doing this type of divide and rule policy,
amongst the community, you know. How he can say that notice we are Chinese like, we are from the very beginning part of India, we never belongs to Sina. We are just being an Indian, all the notice people are living together and will live together as India. But how he can give such kind of racist comment, and we, from my personal and view also, and from as a notice people, I highly condemn this type of racist words used by the Congress chairperson of the overseas, and I will consult the legal expert if we can sue against his remark given by the Congress चेयरमैन ऑफ ओवरसीज। देखिए, सबसे पहले तो मैं उनकी बात से सहमत नहीं हूँ, पर मैं आपसे सवाल पूछना चाहती हूँ, सैम पिट्रोडा जी क्या मैनिफेस्टो कमेटी के मेंबर हैं? क्या वो स्टार प्रचारक हैं कांग्रेस पार्टी के? क्या वो इस देश में रहते हैं? विदेश में 1969 से रह रहे हैं, ठीक है, वो देश में टेलीकॉम रेवोल्यूशन आया जब राजीव गांधी जी थे, पर वो भी बीती 50 साल पहले की बात है। उनके मुद्दे को देश का मुद्दा बनाना ये दुर्भाग्यपूर्ण रहेगा। देश के मुद्दे नॉर्थ हो, ईस्ट हो, वेस्ट हो या साउथ हो, देश के मुद्दे क्या है? आज देश का हर तरफ से जो युवा है बेरोजगार है, हर तरफ से महिला प्रताड़ित है, हर तरफ से जो पिछड़ा हुआ वर्ग है वो उम्मीद में जो बैठा हुआ था कि उनके अभी अच्छे दिन आएंगे, वो अच्छे दिन उनको मिले नहीं है। भ्रष्टाचार चरम सीमा पर है, किसानों का चारों तरफ से जो हालत हो रही है इनके कार्यकाल में देश ने देखा है। तो मैं कहूंगी कि ये सारे मुद्दे, एक तरफ जो जनता के बीच के मुद्दे हैं और दूसरी तरफ कि सैम पिट्रोडा अमेरिका में बैठकर क्या बयानबाजी दे रहे हैं, ना हमें उससे कोई लेना देना है, ना ये देश का मुद्दा है और ना ये देश उनकी कही हुई बातों पे किसी तरीके का रिएक्शन देना चाहेगा या प्रश्न चिन्ह उठाएगा। प्रश्न जो भी है प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी से है, भारतीय जनता पार्टी से। दिस इज अ शॉकिंग, डिस्पिकेबल एंड डिस्गस्टिंग कॉमेंट मेड बाय अंकल सैम, हु इज द गुरु ऑफ राहुल गांधी, ही इज मेंटोर ऑफ राहुल गांधी, एंड राहुल गांधी वेन एवर ही गोज फॉरेन ट्रिप्स ही इज विथ सैम। सो इट इज द वर्ड्स एंड द स्पिरिट एंड द शब्दावली एंड द सोच of Rahul Gandhi, because these days we have seen Rahul Gandhi is also playing the politics of divide and rule to such an extent that first they divided on caste lines, language lines, religion lines, and now they are dividing Indian versus Indian. And to make comments like Indians are like Chinese, isn't this a racist comment? Isn't this insulting? Indians are looking like Africans. Isn't it a comment on entire South people and a very apatijanak and insulting comment? To say these kinds of comments, it shows that Congress ki mohabbat ki dukaan actually has nafrat ka saman, racism ka saman. And unless Congress gives complete explanation and sacks Sam Pitrodha, this should be taken as the statement of Congress because he is an office bearer of Congress party. जहाँ तक Sam Pitrodha के बयान का सवाल है, उस तरह के बयान का कहीं दूर-दूर तक India गठबंधन का कोई भी व्यक्ति समर्थन नहीं करता। भारत की विविधता और लोकतंत्र, राम मंदिर, राम नवमी और प्रधानमंत्री जी के मंदिर जाने से चैलेंज हो रही है। मैं पुनः कहना चाहूंगा कि विदेशी मानसिकता के इन सलाहकारों से ओतप्रोत लोग उस विचार को समझ ही नहीं सकते। माननीय प्रधानमंत्री जी ने कहा है कि भारत दुनिया की सबसे बड़ी डेमोक्रेसी नहीं, इंडिया इज द मदर ऑफ डेमोक्रेसी। कहां ये लोग इसमें पड़े हुए हैं कि सब बाहर वालों ने दिया है? जो सैम पित्रोदा जी का बयान है, ये भारत के उस मूल स्वरूप के प्रति अज्ञानता और अवमानना मींस इग्नोरेंस एंड कंटेम्प्ट दोनों को बताता है। इन्हें पता ही नहीं है कि चोल साम्राज्य में बाकायदा डेमोक्रेटिकली इलेक्टेड ग्राम सभाएं होती थी। भगवान बासवन्ना के अनुभव मंडपम 11वीं 12वीं शताब्दी में ब्रिटेन के मैग्ना कार्टा से बहुत पहले से थे। वैशाली का गणराज्य 2600 साल पहले था और वेदों के काल में सभा समिति विदत और गण बैठकर कार्य करते थे। और मैं पुनः चुनौती से कहता हूं, भाई अगर आपके दिमाग के ऊपर विदेशी पर्दा है तो हटाइए। सिर्फ भारत में प्राचीन काल में शास्त्रार्थ होता था, धर्म में भी डेमोक्रेसी थी जो दुनिया में कहीं नहीं थी। परंतु क्या बताया जाए, इनको भारत के बारे में समझ ही नहीं है। जिस संस्कृति के बारे में कह रहे हैं कि उसकी वजह से आइडिया ऑफ इंडिया और डेमोक्रेसी कमजोर हुआ, वही हमारी डेमोक्रेसी और विविधता का आधार है।
इसीलिए हम दुनिया के इकलौते बड़े देश हैं विच नेवर वेंट फॉर इन्वेजन, बिकॉज इन हिंदुइज्म देयर इज नो कॉन्सेप्ट ऑफ कन्वर्जन। सैम पित्रोदा जी और कांग्रेस पार्टी समझे, और मुझे इसका जवाब चाहिए कांग्रेस पार्टी से, और वो जिस संस्कृति को, मंदिर की जिस संस्कृति के लिए ये भाषा बोल रहे हैं, मुझे इसलिए कष्ट होता है कि बाबरी ढांचे को बचाने के लिए आप अदालत तक खड़े थे, आप राम मंदिर को बदनाम करने के लिए आप सात समुंदर पार से खड़े हुए हैं। मुझे लगता है ये बहुत आपत्तिजनक है, और वो संस्कृति यदि उन्हें न समझ में आती हो तो मैं श्रद्धेय अटल बिहारी वाजपेयी जी की कविता की वो पंक्ति दोबारा उनको बता देना चाहता हूं, जो उनकी प्रसिद्ध कविता थी, हिंदू तन मन हिंदू जीवन रग रग हिंदू मेरा परिचय। उसका अंतिम छंद था जो भारतीय संस्कृति के इस आधार को पूरी दुनिया के लिए बताता है कि होकर स्वतंत्र मैंने कब चाहा मैं कर लूं जग को गुलाम, मैंने तो सदा सिखाया है करना अपने मन को गुलाम। गोपाल राम के नामों पर कब मैंने अत्याचार किया, कब दुनिया को हिंदू करने घर घर में नरसंहार किया, कोई बतलाए कोई बतलाए, काबुल में जाकर कितनी मस्जिद तोड़ी, भूभाग नहीं शत शत मानव के हृदय जीतने का निश्चय, हिंदू तनमन हिंदू जीवन रग रग हिंदू मेरा परिचय। ये वही हिंदू संस्कृति है जिसके लिए माननीय प्रधानमंत्री जी ने कहा तो मदर ऑफ डेमोक्रेसी है। और भी भयानक बातें उन्होंने कही जो आपके संज्ञान में होगा कि भारत के पूरे अस्तित्व पे सवाल, मुझे समझ में नहीं आता वो कह रहे हैं उत्तर भारत वाले व्हाइट हैं, ये पश्चिम भारत वाले अरब हैं, तो पूरब भारत वाले चाइनीज हैं, तो दक्षिण भारत वाले अफ्रीकी हैं। मेरे भाई मैं पूछना चाहता हूं ये कांग्रेस का नेतृत्व तो फॉरेन ओरिजिन का क्या हो गया, आप सारे भारतीयों का ओरिजिन फॉरेन में ढूंढने लगे। मैं पुनः कह रहा हूं कांग्रेस का विदेशी मूल का नेतृत्व तो आने के साथ उत्तर दक्षिण पूरब पश्चिम सब जगह भारतीयों को विदेशी मूल का ढूंढने लगे, ये भारत के अस्तित्व पर, भारत की पहचान पर, और मैं कहता हूं देश के करोड़ों लोगों से, ये है आइडिया ऑफ इंडिया की लड़ाई। ये आइडिया ऑफ इंडिया क्या है, ये वही विदेशी मानसिकता है जो अंग्रेजों ने मुगलों ने हमारे दिमाग में भरी थी, ये कहो सब बाहर से आए थे कि हिंदुस्तान तो एक सराय था। आप सबको याद होगा हम लोगों ने बचपन में बहुत सुना था वो शेर, दूरदर्शन पे आता था, सरजमीन हिंद पर अकवाम आलम के फिराक, काफिले बसते गए हिंदोस्तां बनता गया। ये काफिले में सराय बनाने वाले हिंदुस्तान का कॉन्सेप्ट है, हम इस कॉन्सेप्ट को कतई नहीं मानते, हम उस कॉन्सेप्ट को मानते हैं जिन्हें उन्हें न समझ में आता हो कि उत्तरम यद समुद्र से दक्षिणम च हिमाद्र भी वर्षम यद भारत नाम भारतीय यस्य संतति, जो समुद्र के उत्तर में और हिमालय के दक्षिण में भूभाग है वह एक महान देश है जिसमें रहने वाला हर देश भारतीय माना जाता है। इसलिए अब मैं ये कह सकता हूं कि ये कांग्रेस की मानसिकता बहुत साफ है, भारत को अंदर से तोड़ो, उत्तर दक्षिण में तोड़ो, तमिल हिंदी में तोड़ो, अगड़े पिछड़े में तोड़ो, दलित सवर्ण में तोड़ो, उत्तर भारतीय मराठी में तोड़ो, बंगाली पंजाबी में तोड़ो और बाहर से जोड़ो, यानी भारत को अंदर से तोड़ो और विदेश से जोड़ो, ये इनका कॉन्सेप्ट है। इसलिए मैं साफ ये कहना चाहता हूं कि अब राहुल गांधी जी के उस्ताद ने, यानी उनके गुरु ने जो उस्तादी दिखा दी है, अब मुझे नहीं लगता है शागिर्द का अब कोई ऑप्शन बचा है। और इसके साथ एक और बात साफ हो गई है, ये राहुल गांधी जी जो बोलते थे कि भारत का एक्सरे करेंगे, अब वो एक्सरे उनके उस्ताद ने साफ कर दिया है कि उनकी नजर में एक्सरे क्या है। और कल सोनिया गांधी जी ने कहा था ना इंक्लूसिव इंडिया, वो इंक्लूसिव इंडिया कितना डिविजिव है ये उससे साफ हो गया है। Subscribe to One India channel and never miss an update.